ओम नमस्ते मित्रों, भाइयों बहनों। लगभग शरद ऋतु स्टार्ट हो चुका है। शरद ऋतु को रोगों की माता कहा गया है। इस ऋतु में बीमार होना अवश्यम भावी है, प्रकृति का कानून है। जब भी संधि काल आते हैं, यानी एक मौसम जा रहा होता है दूसरा आता है, कोई न कोई स्वास्थ्य संबंधी समस्याएं आती। खासकर यहाँ पे कफ जो बना होता है वो मेल्ट होके निकल रहा होता है। अगले मौसम के लिए प्रकृति फेफड़ों को, लीवर, अमाशय को तैयार कर रहा होता है। इस समय कोई न कोई रोग आते हैं, खासकर खांसी, जुकाम, थोड़ा सा बुखार आ जाना, पेट खराब हो जाना, यानी फेफड़ों के रोग ज़्यादा लगते हैं। स्वाद सुगंध बिगड़ जाना, मुंह पे छाले आ जाना। मैं आपको इसका समाधान बताने जा रहा हूँ। अद्भुत है समाधान, कोई विशेष काम तो करना नहीं। पहला समाधान, एक टाइम, तीनों टाइम में कोई एक टाइम पेट भर के रसदार फल खाने हैं। उस फलों में नमक चीनी मत डालना। मौसमी खाएं, अनार खाएं, सेब खाइए, पपीता खाइए, जो भी सीजनल ओरिजिनल फ्रूट्स आते हैं खाइए। दूसरा उपाय, ये देखिए, ये जादू है। एक छोटा सा टुकड़ा, अपने नाखून के बराबर टुकड़ा अदरक, एक छोटा टुकड़ा अदरक मुंह में रख के चूसना है, और ऊपर से एक कप 200-250 ml गुनगुना पानी पी जाने। अदरक खा के कभी बिना पानी के नहीं रहना चाहिए। अदरक खा के यदि बिना पानी के रहे तो पथरी बनता है, ये डिपोजिट हो जाता है, गॉल ब्लैडर में पथरी बन जाती है। अदरक चूस के गुनगुना पानी पिए। 2-4 बूंद नाक में तेल टपकाइए। आप रोगों से बचे रहेंगे। यहाँ तक कि जो कोविड-19 और इन्फ्लुएंजा, खासकर इसमें फ्लू आती है, फ्लू संबंधी बीमारियां आती है, सर्दी, जुकाम, बुखार, उल्टी, दस्त और थकावट, कमजोरी, ये सब हो जाना, घुटने दर्द, ये सब, विशेषकर फेफड़ों संबंधी रोग जो अस्थमा, दमा कहते हैं, वो उभरने के खतरे रहते हैं। मात्र एक अदरक से आप ठीक हो सकते हैं। अदरक चूसना है, पानी पीना है, नाक में तेल डालने हैं। धन्यवाद। ओम जय श्री राम।